अस्सलाम वालेकुम। ऑथेंटिक प्रोडक्ट लेकर आया आप लोगों के लिए एक बहुत ज़बरदस्त ह्यूमिडिफायर। आप इसकी आउटर पैकेजिंग देख सकते हैं और अंदर से आपको कुछ इस तरह का शेप नज़र आएगा। लैम्प जैसा इसका शेप दिया गया है। इसकी लाइट जो है वो चेंज होती है खुद। ऑर्डर प्लेस करने के लिए आप लोग नीचे दिए गए हुए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं स्क्रीनशॉट लेकर। शुक्रिया।